हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे जेडेक्स सिरप के बारे में। ये होती है जेडेक्स, जिसमें कंपनी है जेडेक्स, इसमें कंटेन है डेक्सामेथासोन हाइड्रोब्रोमाइड। ठीक है, ये कंटेन है इसमें, और ये खांसी के लिए दी जाती है, बड़ों की खांसी के लिए। कोई सी भी खांसी हो इससे ठीक हो जाती है, बहुत अच्छी सिरप है, ये ठीक वाली है। ठीक है, ब्रांडेड कंपनी है, डॉक्टर रेड्डी। ठीक है, ये वाली आती है, एक्सपायरी आप चेक कर सकते हो। अगस्त 27 में MRP है 179। ठीक है, ये वाली आती है जेडेक्स, खांसी के लिए, बड़ों के। ठीक है।